एक आदमी तवे से उतरे खौलते पराठे को सीधे मुंह में डाल लेता है। गर्मी इतनी होती है कि उसकी जीभ जल जाती है और कान से भाप निकलने लगती है। घबराकर वह कुछ ठंडा खाने फ्रिज खोलता है, लेकिन गलती से वह आइसक्रीम समझकर गरम जलेबी खा लेता है। उसका मुंह और गला जलने लगता है। तभी उसका पालतू तोता आता है। उसके पास ठंडी छाछ से भरी मिनी स्प्रे गन होती है। वह तुरंत फुहार करता है और राहत देता है। फिर भी तोता उदास होता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।